मंगूस फायरबॉल की फ्रेम, और इसमें मैंने एक चीज़ कस्टमाइज़ भी करी है। इसमें मैंने हॉरिजॉन्टल ड्रॉप आउट डाला है ताकि इसकी चेन की टेंशनिंग में कर सकूँ। सेकेंडली मैं बात करता हूँ व्हील की। इसमें मैंने LX DP20 रिम यूज़ किया है, और जिसमें हब है ये फिक्सी का हब मैंने इंपोर्ट कराया हुआ है बाहर से, और ये हब लगा हुआ है इसमें फिक्सी के लिए। और ये ड्यूअल साइड है, दोनों साइड में भी चेन रिंग लगा सकता हूँ, यहाँ पे भी और इस साइड भी थ्रेड बने हुए हैं इसमें। तो इसका पॉकेट देख रहे हैं, ये भी मेरा कस्टमाइज है, अराउंड 32 टीथ का है ये। और ये जो मैंने चेन यूज़ करी है इसमें KMC की चेन है, और ये जो क्रैंक है ये है प्रो व्हील का एलॉय क्रैंक, एलॉय पैडल्स, और जिसकी सीट पोस्ट है ये मैंने बीटवीन के लिए। और ये मंगूस की ओरिजिनल सीट है जो कि डर्ट जंप फ्रेम के साथ आती है, डर्ट जंप बाइक के साथ आती है। और जो स्टैम है इसमें मैंने वीक का यूज़ किया, इसमें भी ड्यूअल टोन है, ब्लू और येलो, सियान येलो कलर का है। जिट्टो का हेडसेट है मेरे पास में, और देख सकते हैं जिट्टो हेडसेट, और जिस 780 mm वाइड हैंडल बार यूज़ किया है मैंने, और इसमें काफ़ी सॉफ्ट ग्रिप्स यूज़ करी हैं। और बात करते हैं सस्पेंशन की, तो इसमें रॉकशॉक का रीबा RL फॉक, गोल्ड फॉक के देख सकते हैं, और 120 mm ट्रैवल का फॉक है। और फ्रंट में मैंने इसमें ना नोवोटेक का हब यूज़ किया है, सील्ड बेयरिंग हब है जो कि। फ्रंट की रिम है वो मुझे पता नहीं है, काफ़ी मेरे पास पहले से रखी हुई थी, तो मैंने वही यूज़ कर ली। मे बी ये भी शायद LX की है, और 36 वोल्ट की फ्रंट में, और 32 वोल्ट की रियर रिम में। और इसमें देख सकते हैं स्पेशली टायर इसमें मैक्सिस के हुकवॉर्म यूज़ करें दोनों साइड, और ये ब्रांड न्यू टायर्स इंस्टॉल कर रखे हैं अभी। और गाइस ये था मेरा फिक्सी बाइक के ऊपर वीडियो, जो कि इंडिया की इकलौती MTB पे बनी हुई हार्टिंग फ्रेम पे, जो कि डर्ट जंप फ्रेम पे बनी हुई फिक्सी है। तो इसकी राइडिंग काफ़ी अलग टाइप की है, ताकि मैंने भी अभी इसको पूरे तरीके एक्सप्लोर नहीं करा है। इसमें और क्या क्या ट्रिक्स हो सकती हैं, आप आपके पैर भी टूट सकते हैं इसमें, और काफ़ी स्ट्रेंथ है ये पैरों में। देखिए आप आगे पैडल करेंगे आगे भी जाएगा, पीछे पैडल करेंगे पीछे आएगा, कोई ब्रेक नहीं है इसमें, बस आपको आपके पैर की स्ट्रेंथ पे भरोसा करना है और बस चलाना है। मैं अभी तक इसको हालांकि 10 की स्पीड से भी ऊपर नहीं ले जा पाया हूँ, ये मेरे को खुद डर लग रहा था, और 2-3 बार मुझे लग भी चुकी है। सो मैं प्रैक्टिस करने वाला हूँ इस पर, तो देखते हैं कौन कौन से इसमें ट्रिक्स कर पाता हूँ मैं। तो आज का वीडियो बस इसके बारे में बेसिक नॉलेज देने के लिए था कि ये मैंने अभी बना रखी है, और इसके ऊपर मैं और ट्रिक्स करने वाला हूँ। जस्ट अब इसके ऊपर एक बिल्ड वीडियो भी बनेगा, तो उसके लिए वेट करिए। बाय गाइस।